अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा चैनल फैसल ऑटो वर्क्स। आज की मेरी वीडियो GB2 होंडा CD70 का जो कनेक्टिंग रॉड जिसको कोन रॉड बोलते हैं उसके बारे में है। उसको कैसे रिपेयर किया जाता है। ये होंडा CD70 में 72 का सिलेंडर होता है। 72 के सिलेंडर में GB2 का रॉड होता है। ये उसी की जाली है। आप इस जाली से जो सारी की सारी गोलियां जो पुरानी है वो निकाल लें। ये नोज़ प्लासी एक इजीली औजार है जिससे आप ये गोलियां पूरी की पूरी निकाल भी सकते हैं और पूरी की पूरी गोलियां दोबारा इसमें फ़िट भी कर सकते हैं। ये देखें, ये जाली बिल्कुल खाली हो गई। इसमें जो पुरानी गोलियां हैं वो सारी की सारी गोलियां निकल गई हैं। पहले जो इसमें गोलियां होती हैं वो 0 साइज़ की होती हैं। उसके बाद आपने जो गोलियां इसमें फ़िट करनी है वो आपने करनी है 2 नंबर गोली। पहले 0 साइज़ की होती है, उसके बाद 2 नंबर की होती है। अगर आपको 2 नंबर के बाद दोबारा इसको रिपेयर करना पड़े तो फिर इसमें आप 4 नंबर गोली इस्तेमाल करेंगे। ये 2 नंबर की गोली है। ये देखें, ये इजीली फिटिंग है इसकी। ये गोली को नीचे से स्लाइड में रखें और नोज़ प्लासी से ऊपर दबाएं, ये अपनी जगह पे फिट होती जाएगी। ये देखें, ये इजीली तरीका है इसकी फ़िटिंग का। ये ऊपर से नहीं डलेगी, ये नीचे से आप इसको रखें और नोज़ प्लासी से दबाएं, ये ऊपर को बैठ दी जाएगी अपनी जगह पे। ये देखें, ये गोलियां फिट करने के बाद हम इसको होने की मशीन पे एक स्पिंडल बनाया होता है जिसका साइज़ इसकी पिन से थोड़ा कम होता है। उसमें कट दे के रेगमाल उसमें डालें। रेगमाल डालने के बाद उसको ये जो रॉड है, रॉड उसमें डाल के उसको रेगमाल लगाएं। जैसे जैसे आपने उसको साइज़ को ज़्यादा करना है, वो रेगमाल की जो तय है उसको मोटी करते जाएं और तय मोटी करने से वो उसमें फ़िट होता जाएगा। ये देखें, ये गोलियां डाल गई हैं। ये गोलियां मार्केट से मिलती हैं। इसमें ये GB2 का रॉड है। ये स्पिंडल है उसका पहले वाला जो बोरिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद ये एक स्पिंडल हमने खुद बनाया हुआ है छोटा सा। ये स्पिंडल रॉड को रिपेयर करने के लिए होता है। इसमें 72 का, 78 का, 100 का और 125 का, यानी कि जो भी कोई रॉड हो इस पे आप उसको रिपेयर कर सकते हैं। आपको जो रेगमाल की जो तय है उसको ज़्यादा से ज़्यादा करना है। जैसे ये देखें, जैसे इसमें आप रेगमाल लगाते जाएंगे और इसको ज़्यादा से ज़्यादा करते जाएंगे और पैकिंग पूरी करते जाएंगे। ये देखें, ये इसमें रिपेयरिंग के लिए आपने इसको बिल्कुल सीधा रख के घुमाना है। ये टेपर नहीं घुमाना और रॉड को पकड़ के रखना है और इसको बिल्कुल सीधा घुमाना है। अगर ये थोड़ा सा टेढ़ा रिपेयर हुआ तो ये नहीं चलेगा। ये बिल्कुल इसको सीधा घुमा के आपने पॉलिश करना है और आपने इसको बार बार क्रैंक में, ये देखें, ये पिन उसकी जो फिट की है उसके ऊपर आपने बार बार इसको घुमा के चेक करना है। ये इजीली घूमना शुरू हो जाए और ये देखते जाएं कि इसमें प्ले ना हो। हल्का सा टाइट रह जाए कोई मुश्किल नहीं है, घूमे, लेकिन ये लूज़ ना हो जाए। अगर ये हल्का सा भी लूज़ हो गया तो उसके बाद ये हल्की हल्की आवाज़ करता रहेगा। ये इंशाल्लाह रिपेयर किया हुआ, अच्छे तरीके से रिपेयर किया हुआ रॉड जाता नहीं है, लेकिन ये हल्की हल्की आवाज़ करेगा। इसलिए आपने इसको टाइट रखना है। जिस तरह आप नया रॉड लेके आते हैं फिट करके चेक करते हैं उस तरह आपने रखना है। ये देखें, इसको बार बार आप रेगमाल लगाते जाएं और घुमा के चेक करते जाएं। ये देखें, ये रॉड रिपेयर हो गया है। ये है 72 का, GB2 का जो 70 में आता है GB2 होता है। जो चाइना में आता है वो 90 नंबर होता है। ये देखें, इसके बाद हम इसकी जो क्रैंक है उसकी फ़िटिंग करेंगे। इसको आप अपने अड्डे पे रख के इस तरह साथ में ये गुनिया लगा के ऊपर वाला और नीचे वाला जो पल्ला है और दोनों को बिल्कुल बराबर में रख कर लें। जब ये दोनों बिल्कुल बराबर में हो जाएं तो आप इसको हल्की सी हैमर से चोट लगाएं, ये अपनी जगह पे बैठ जाएगी। ये देखें, इस तरह आपने इस जगह पे चोट लगानी है। ये अपनी जगह पे फिट हो गई। उसके बाद ये आपके पास एक पट्टी होनी चाहिए मोटी और क्रैंक से थोड़ी लंबी, ताकि क्रैंक की चूड़ी को चोट ना लगे। इसको आपने आयन पिन के ऊपर रख के आपने ऊपर चोट लगानी है और ये जैसे ही फिट होती जाए आपने चोट लगाते जाना है। और ये ख्याल रखना है कि पिन दोनों साइडों में, दोनों क्रैंक के साइड वाले पल्लों में बराबर हो।
ये ना हो एक के थोड़ा नीचे रह जाए और दूसरी साइड से बाहर हो। इसको चेक करके अगर ये थोड़ा सा टाइट हो तो आप इस तरह ये पित्तल के हैमर से इसको थोड़ा सा चोट लगा के इसको लूज़ कर लें। ये इस जगह पे आपने सिर्फ जो हैमर इस्तेमाल करना है ना, वो सिर्फ पित्तल का इस्तेमाल करना है, और बैरिंग डालने के लिए, क्रैंक को फिट करने के लिए, बाकी सब के लिए वो लोहे का चलेगा। लेकिन ये डायरेक्ट चोट जो लगती है, इसको थोड़ा सा ओपन करने के लिए वो उस जगह पे निशान डाल देती है, और पित्तल का जो हैमर है वो उस पर निशान नहीं पड़ने देगा। ये देखें, ये इसके बैरिंग फिट हो गए हैं, और ये टाइमिंग इसकी जो बराबर रख के, ये टाइमिंग होती है इसकी जो काटर पिन होती है, उसको आपने सेंटर पिन में देखना है, देख के उसके सेंटर, दोनों दंदानों के सेंटर में पिन को लेके आना है। ये देखें, ये इसमें काफ़ी सारी आउटनस है। ये देखें, ये अब आउटनस आपके सामने मैं निकालूंगा। ये आपने हैमर पित्तल का इस्तेमाल करना है। घुमा के ऐसे इसको सुई ब्लॉक से चेक करते जाएं और उसको पित्तल के हैमर से चोट लगाते हैं। ये भाइयों से गुजारिश है, इसमें लोहे का हैमर इस्तेमाल ना करें। इससे ये क्रैंक इतनी बदसूरत हो जाएगी कि देखने को बहुत बुरी लगेगी। चलेगी तो सही, लेकिन बुरी लगेगी। इसमें पित्तल का हैमर इस्तेमाल करेंगे, वो इस पर निशान नहीं पड़ने देगा। ये देखें, ये तकरीबन 90% से ज़्यादा बराबर हो गई है, बैलेंस हो गया है इसका। अब इसको हम ऊपर जो चूड़ी वाली जगह है उस पर सुई ब्लॉक लगा के चेक करेंगे। ये बैरिंग वाली जगह और ऊपर जो सुई ब्लॉक चूड़ी पे लगा के देखेंगे, दोनों जो सतहें हैं वो बिल्कुल हमवार चलनी चाहिए, बैरिंग वाली और ऊपर चूड़ी वाली। जब ये पूरी बराबर हो जाएंगी तभी जाके ये बिल्कुल बैलेंस में चलेगा। ये देखें, ये थोड़ा सा भी फ़र्क है तो उसको आप निकालना है। हमने ये इत्मीनान करना है कि बैरिंग वाली सतह और चूड़ी वाली सेम बिल्कुल बराबर घूमनी चाहिए, इसमें फ़र्क नहीं होना चाहिए। ये देखें, बाद में दूसरी साइड जो क्लच बॉक्स वाली है उसकी हम अलाइनमेंट करेंगे। ये बैरिंग पे सुई ब्लॉक लगा के ये अड्डे में डाल के थोड़ा टाइट करके ये सुई ब्लॉक से घुमा के चेक करें। अगर इस साइड पे फ़र्क है तो निकालेंगे, अगर नहीं है तो ये चलेगी। ये देखें, ये साइड पहले ही सीधी है। अब इसमें ऑयल डालें। ऑयल डाल के इसमें आप हवा लगा के इसको लाजमी चेक करें कि ऑयल इसमें गुज़र रहा है। अगर इसमें ऑयल नहीं गुज़र रहा तो ये प्रॉब्लम है, ये राड नहीं चलेगा, बेशक नया हो या रिपेयर किया हुआ हो। ये देखें, ये हवा लगा के चेक किया, राड में तेल गुज़र रहा है। ये तैयार हो गई क्रैंक। प्लीज़ अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हर आने वाली जो नई वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलेंगे नई मालूमात के साथ नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफिज़।